Hello bachcho, let's read the question. First heart sound lub coincides with which wave of ECG? R wave, option 2 T wave, option 3 P wave या option 4 Q wave। तो इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि जो हार्ट की साउंड होती है लब वो हमारी कोइंसाइड करती है with which wave of ECG। So key concept for this question is sound of हार्ट। तो पहले हम समझेंगे कि साउंड ऑफ हार्ट क्या होता है। जो हार्ट होता है इसमें हमारी जो साउंड आती है जिसको हम रिलेट करते हैं या एसोसिएट करते हैं विद द हार्ट बीट, ये बनती है ऑफ टू साउंड्स दैट इज S1 एंड S2। तो जो S1 साउंड होती है दैट इज लब, वाइल जो S2 साउंड होती है दैट इज डप। तो जो ECG वेव होती है दे आर like represented like this। So जो इसमें फर्स्ट वेव होती है that is P wave, then Q wave, R and S wave जो फॉर्म करती है QRS कॉम्प्लेक्स, एंड हमारी लास्ट वेव होती है T wave। So P wave रिप्रेजेंट करती है the atrium depolarization, atrium depolarization। एंड जो QRS कॉम्प्लेक्स होता है ये रिप्रेजेंट करता है वेंट्रिकुलर depolarization। एंड जो T वेव होती है ये रिप्रेजेंट करती है वेंट्रिकुलर repolarization। सो जो फर्स्ट साउंड होती है ऑफ द हार्ट विच इज S1 जिसको बोलते हैं लब, दैट हैपेंस ड्यूरिंग द क्लोजर ऑफ atrioventricular valve जो कि होता है एट द R वेव। एंड जो सेकेंड साउंड होती है दैट इज S2 डप, ये होती है ऑन द क्लोजर ऑफ सेमील्यूनर valve जो कि होता है जस्ट बिफोर वेंट्रिकुलर repolarization। So the first heart sound lub coincides with R wave of ECG. So A is the correct answer. I hope you understood the question well. Best of luck.